आप सब कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो देख सकते हैं अभी का मौसम कितना सुंदर हो रखा है और ये भी बारिश कितना अच्छा प्यारा लग रहा होगा। देखिए कितना प्यारा है ये बारिश। और साथ में मेरे दोनों बच्चों को देखिए कितना एंजॉय कर रही है बारिश के पानी में। नीचे हाँ नीचे भी आप लोगों को दिखाते हैं, रुकिए। ये देखो जी नीचे का नज़ारा। ये मेरा